أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Dear students, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم علمني الكتاب والحساب اللهم ذكرني منهما نسيت وعلمني منهما جهلت اللهم خذ بيدي سو پیارے بچوں آج ہم لوگ میتھمیٹکس ففتھ کلاس چیپٹر نمبر فور اور اس کی ایکسرسائز نمبر ٹو سے ریلیٹڈ ایک نیا لیکچر ریکارڈ کرنے جا رہے ہیں اور سمجھنے جا رہے ہیں سیکھنے جا رہے ہیں اس میں گفتگو کرنے جا رہے ہیں تو پہلے بچوں ہم نے پریویس لیکچر میں ایکسرسائز نمبر جو ٹو ہے ٹھیک ہے اس کا فرسٹ کوسچن جو ہے اس کے سارے پارٹس کو سالو کیا تھا یہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں یہ کیا تھا نا ایڈیشن والے سارے کوسچنز کر لیے تھے آج کے اس لیکچر میں ہم نے یہ سیکھنا ہے کہ یہ جو فریکشنز ہیں ان کی ڈیسیمل فریکشنز ہیں ان کی سبٹریکشن کیسے کی جاتی ہے جو کہ یہ آپ کو کوسچن نمبر ٹو میں نظر آ بھی رہا ہوگا کہ ہم نے سبٹریکشن کرنی ہے اوپر لکھا سالو دا فالوئنگ تو جو مینشنڈ آپریشن ہے نا یہاں پہ دیکھیں مائنس لکھا ہوا ہے تو آپ نے یہ جو پہلی فریکشن ہے میں نے آپ کو فرسٹ چیپٹر میں بتایا تھا کہ یہ جو مائنس کا سائن ہے نا یہ مائنس کا سائن یہ اس ڈیسیمل کے ساتھ ہے یاد ہے میں نے کہا تھا آپ کا دل کہاں پہ ہے لیفٹ سائڈ میں تو نمبر کا دل اس کا سائن ہوتا ہے اب یہ مائنس کس کی لیفٹ سائڈ پہ آ رہا ہے اس کی لیفٹ سائڈ پہ آ رہا ہے تو یہ مائنس اس کے ساتھ ہے ہم نے اس کو مائنس کرنا ہے کس میں سے اس میں سے اب یہ ہم پہلے لکھیں گے اور یہ ہم بعد میں لکھیں گے کوسچن نمبر ٹو اور اس کا پارٹ نمبر کوسچن نمبر اینڈ اس پارٹ نمبر سولوشن 9.410 سبٹریکشن کے کوسچنز ہیں 9.410 اچھا دوسرا نمبر کیا ہے 2. پہلے ہم پوائنٹ لگائیں گے اب پوائنٹ کے لیفٹ سائڈ پہ صرف کیا آ رہا ہے 2 آ رہا ہے ایسا ہی ہے نا یہ دیکھیں یہ یہاں پہ کیا ہے 2 تو ہم صرف 2 ڈال دیں گے 9 کے نیچے اور اب رائٹ سائڈ پہ پوائنٹ کے کون کون سے ڈیجٹس آ رہے ہیں 3, 9, 2 مائنس کیا بیچ میں سے ٹھیک ہے اس کو مائنس کرنا ہے اوپر والے میں سے اب دیکھیں سب سے اوپر جو ڈیجٹ موجود ہے وہ 0 ہے اور جو نیچے ہے وہ کیا 2 اوپر اور تین کنڈیشنز یاد ہوں گی جو فرسٹ چیپٹر میں نے آپ کو سمجھائی تھی سبٹریکشن کی کہ اگر آپ کی اوپر کی رو میں موجود ڈیجٹ جو ہے وہ چھوٹا ہو جائے اور نیچے والا بڑا ہو جائے تو ہم بارو کرتے ہیں یاد آیا یہاں سے ہم 1 بارو کر لیں گے اس پلیس پہ 0 بچ جائے گا اور یا یہ 1 جو ہے اس کے ساتھ آ کے لگے گا یہ 0 نہیں رہے گا یہ 10 بن جائے گا اب کیسے 10 بن جائے گا جائیے فرسٹ چیپٹر کے لیکچر سنیے آن لائن پڑھے ہوئے سارے کے سارے کو 38 کے قریب لیکچرز ہیں ڈیٹیل میں سمجھایا کہ یہ 0 10 کیسے بن گیا سو دیئر فور اب ہم کیا کریں گے یہ جو 10 ہے اس میں سے اس 2 کو مائنس کریں گے ٹھیک ہے اور اصول کیا ہے ہم 10 لائنز لگاتے تھے یاد ہے 6 لگ گئی 9 اور یہ ایک 10 ہو گیا مائنس کریں گے 1 اور 2 یہ 2 لائنز ہم یہاں سے کینسل کریں گے اور یہاں سے بھی ہم کینسل کریں گے پیچھے آپ کاؤنٹنگ کریں آنسر کیا جاتا ہے 8 اب ہم 8 یہاں پہ ڈال دیں گے دیکھیں اگین یہاں پہ 0 ہے اور نیچے 9 ہے ہم اگین یہاں سے ایک بارو کریں گے اب یہ 4 تھے اگر ایک لے لیں تو 3 بچ جائے گا اور یہ کتنا ہو جائے گا یہ 10 ہو جائے گا اب 10 میں سے 9 جو ہے وہ مائنس کریں اسی طرح لائنیں لگائیے گا پیچھے ریمیننگ 1 آ جائے گا اب 3 میں سے 3 اگر ہم کینسل کرتے دونوں برابر آ گئے نا دوسرا کیس آ گیا ہمارے پاس تو آنسر 0 آ جائے گا ٹھیک ہے پوائنٹ اپنی جگہ پہ آ جائے گا اب 9 بڑا ہے 2 چھوٹا فرسٹ کیس ہے یاد آیا نہیں آیا جب اوپر کی لائن میں بڑا ڈیجٹ ہو اور نیچے کی لائن میں چھوٹا ڈیجٹ ہو تو ہم 9 لائنز لگا کے اس میں سے 2 لائنز کو کینسل کر دیں گے اور پیچھے آنسر آ جائے گا 7 دس از یور آنسر یہ میں نے ساری باتیں سرسری سی جو فرسٹ چیپٹر میں نے آپ کو سمجھائی تھی ڈیٹیل میں میں نے دوبارہ ذکر کر دی ہیں لیکن نیکسٹ کمنگ جو کوسچنز ہیں ان کے اندر ہم فوراً فوراً سے کام کریں گے کوئی لائنیں نہیں لگائیں گے ہم لوگ کوسچن نمبر 2 اینڈ اس پارٹ نمبر بی کوسچن نمبر 2 اینڈ اس پارٹ نمبر بی اینڈ وی آر گوئنگ ٹو رائٹ دا سولوشن آف دس کوسچن دس از 11.45 کلیئر ہوا
और इसके अंदर से हमने माइनस करना है 2.86 को, लेकिन फर्स्ट हमारा जो स्टेप है पॉइंट के नीचे पॉइंट डालेंगे। अब जो उसकी लेफ्ट साइड पे डिजिट्स आ रहे हैं दैट इज ऑल द 2, वी विल राइट हियर 2, ठीक है, इस 1 के नीचे। और अब उसकी, ठीक है, इसकी जो लेफ्ट साइड पे डिजिट आ रहे हैं वो 2 आ रहा था, मैंने 2 को 1 के नीचे डाल दिया, ठीक है। अब पॉइंट की राइट साइड पे जो डिजिट्स आ रहे हैं, हाँ जी 86 आ रहे हैं, तो हम यहाँ पे 86 डाल देंगे, यहाँ पे हम 0 डाल देंगे, माइनस करेंगे। बात समझ आ गई है, देखिए इसके साथ माइनस था। अब देखिए 5 जो है वो छोटा है 6 से, तो हम यहाँ से एक बारो करेंगे, पीछे 3 रह जाएगा और ये बन जाएगा 15। अब इस 15 से जब हम 6 को माइनस करेंगे आंसर कितना आ जाएगा 9। अब 3 में से 8 नहीं जा सकता। अब आप कहेंगे सर पॉइंट आ गया बीच में, भाई आता रहे इससे क्या प्रॉब्लम है आपको। यहाँ से अगेन 1 बारो करेंगे, पीछे रह जाएगा 0 और ये बन जाएगा 13। 13 में से 8 निकाल लो आंसर कितना आ जाएगा 5, ठीक है। 0 से तो 2 जा नहीं सकता, अगेन हम यहाँ से क्या करेंगे 1 बारो करेंगे, ये 10 हो जाएगा। वैसे मैं पहले पॉइंट लगा रहा हूँ, 5 के बाद पॉइंट सीधा नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो 10 में से 2 निकाल लें ऐसा कितना आ जाएगा 8। आगे 0 में से 0 का आंसर 0 आएगा, इधर वाले 0 की कोई वैल्यू नहीं है, ये हमारा आंसर आ गया 8.59 नहीं है ये, ठीक है। दीज आर द पार्ट्स, फ्रैक्शनल पार्ट्स। क्वेश्चन नंबर 2 एंड इट्स पार्ट नंबर सी, सॉल्यूशन। पार्ट नंबर सी क्या है जी, 3.238, ठीक है। अब इसमें से किसको माइनस करना जी, 2.376, यहाँ पे 2 है, ठीक है ना, लेफ्ट साइड पे 2 है, 376, यहाँ पे 3 आ जाएगा, 7 आ जाएगा, 6 आ जाएगा, हम इसको माइनस करेंगे। प्रॉब्लम है किसी को, है तो पूछो उससे। अब देखो 8 बड़ा डिजिट है, 6 छोटा डिजिट है, करनी कहाँ से आए, सब्ट्रैक्शन राइट साइड से। 8 में से 6 निकाल दो आंसर 2 आ जाएगा, 3 में से 7 जा नहीं सकता, यहाँ से 1 बारो करेंगे, 1 यहाँ पे रह जाएगा, जब 1 इसके साथ आके लगेगा ये 13 हो जाएगा, 13 में से 7 निकाले आंसर कितना आ गया 6। अब 1 में से 3 नहीं जा सकता, बात समझ आ रही है नहीं आ रही, यहाँ से 1 बारो करेंगे, पीछे क्या रह जाएगा 2, ठीक है, और ये क्या हो जाएगा 11। 11 में से 3 का आंसर कितना आ जाएगा 11 में से 3 का आंसर कितना आ जाएगा 8। पॉइंट अपनी जगह पे आ जाएगा, 2 में से 2 के आंसर क्या आ जाएगा 0, ये हमारा आंसर है। बात नहीं समझ आई दोबारा पूछ लो मुझसे, ठीक हो गया। इस नंबर का होल पार्ट क्या है 0 है, फ्रैक्शनल पार्ट आपके पास 862 आ रहा है। यहां तक अगर बात क्लियर होगी तो हम आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 एंड इट्स पार्ट नंबर डी, सॉल्यूशन। 6.188 हम यहाँ पे लिखेंगे 6.188 और उसके बाद हमारे पास जो दूसरा नंबर है हमारे पास दैट इज 2.109 पॉइंट लगाया 2.109 पॉइंट के इस साइड वाले डिजिट यहाँ डाल दिए और इस साइड वाले यहाँ पे डाल, लेकिन पॉइंट पॉइंट के नीचे आना चाहिए। अब हम माइनस करेंगे इसको, 8 में से 9 नहीं जा सकता, यहाँ से 1 बारो करेंगे, पीछे 7 रह जाएगा, ये 18 हो जाएगा, 18 में से 9 गया 9 आ जाएगा, 7 में से 0 गया आंसर 7 आ जाएगा, 1 में से 1 गया आंसर 0 आ जाएगा, पॉइंट एज इट इज आ जाएगा, 6 में से 2 गया आंसर 4 आ जाएगा, दिस इज द आंसर। सो नाउ क्वेश्चन नंबर 2 एंड इट्स पार्ट नंबर ई, क्वेश्चन नंबर 2 एंड इट्स पार्ट नंबर ए। अच्छा जी ये देखिए मैं लिख रहा हूँ 3.0। अब दूसरा नंबर क्या है जी 2.86। देखिए मैं यहाँ पे पॉइंट लगा रहा हूँ ना, मैं दोबारा देख लेता हूँ, 3.09 है, सॉरी 3.09, तो यहाँ पे 3 आ जाएगा, यहाँ पे 0 आ जाएगा, यहाँ पे 9 आ जाएगा। हम माइनस करेंगे इसको, गौर से देखते जाएं, 0 से 9 नहीं जा सकता, यहाँ से हम 1 बारो करेंगे, पीछे 7 आ जाएगा, ये 1 लगाने से 10 हो जाएगा, 10 में से 9 गया कितना आ गया 7 में से 0 गया, पॉइंट एज इट इज आ जाएगा, 3 में से 3 गया आंसर 0, यही आंसर है। प्रॉब्लम है किसी को? नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 2 एंड इट्स पार्ट नंबर F, सॉल्यूशन।
5.341 प्रॉब्लम है. द नेक्स्ट नंबर इज माइनस 2.864 पॉइंट लगाएंगे पहले, फिर टू इधर आ जाएगा 864 माइनस करेंगे. गौर करें, वन में से फोर नहीं जा सकता, यहाँ से वन बारो करेंगे पीछे क्या आ जाएगा थ्री. को बहुत सारे बच्चे ना मेरे पास जो अभी तक पढ़ने आए हैं वो कहते हैं सर अगर हम यहाँ से वन बारो कर लेंगे पीछे थ्री आ जाएगा, वो तो सिक्स से छोटा है. भाई उससे आपको क्या प्रॉब्लम है, आप फिलहाल ये काम कर लें, आगे की ना सोचे फिलहाल, पहले ये जो हाल है ना इसमें रह लेना, बाकी वो हम ठीक कर लेंगे थ्री के लिए आगे से कोई बारो कर लेंगे. समझ आया नहीं यार? सो देयरफॉर यहां से हम जब वन बारो करेंगे पीछे थ्री आ जाएगा, ये बन जाएगा इलेवन. इलेवन में से फोर यहां से कितना आ जाएगा सेवन. थ्री में से सिक्स नहीं जा सकता भाई, यहां से बारो कर लो ठीक है. ये टू हो जाएगा और ये थर्टीन हो जाएगा, थर्टीन में से सिक्स के आंसर क्या आ गया सेवन. अब फिर कहेंगे टू से एट नहीं जा सकते, तो भाई आगे तो है ना, यहाँ से वन बारो करो पीछे आ जाएगा फोर, ये हो जाएगा ट्वेल्व. ट्वेल्व में से एट के आंसर आ गया फोर, यहाँ पे पॉइंट लगा देंगे, फोर में से टू के आंसर आ गया टू. सो इतना ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है, स्टेप बाय स्टेप चलते रहें, काम करें अपना ठीक है. सुनो क्वेश्चन नंबर टू इस पार्ट नंबर अच्छा 6.554 आगे चलें -1.309 पॉइंट लगाया 1.309 यही है, कंफर्म कर लें एक दफा यही है. चलो जी मैंने मान लिया. अब यहां से हम सब्ट्रैक्शन शुरू करेंगे, फोर में से नाइन नहीं जा सकता, यहां से वन बारो करेंगे पीछे फोर आ जाएगा, ये फोर्टीन बन जाएगा. फोर्टीन में से नाइन का आंसर कितना आ गया फाइव, फोर में से जीरो का आंसर फोर आ गया, फाइव में से थ्री का आंसर टू आ गया, यहाँ पे पॉइंट लगा, सिक्स में से वन का आंसर क्या आ गया फाइव. प्रॉब्लम किसी को क्लियर है जी? क्वेश्चन नंबर टू एंड इट्स पार्ट नंबर जी हो गया बेटा एच. सॉल्यूशन एच में क्या गिवन है जी 5.555 ठीक हो गया. अब जरा और करें थोड़ा सा, जरा तवज्जो फरमाइए. 4.201 पॉइंट पहले लगाएंगे, यहाँ पे 4 आ रहा है और उसके बाद क्या आ रहा है 201, यहाँ पे हम डाल देंगे माइनस करेंगे. अच्छा अभी जरा सांस तो ले लो, देखो एक मिनट, 5 बड़ा है 1 छोटा है, सब्ट्रैक्शन हो सकती है. 5 में से 1 के आंसर कितना आ गया 4, 5 में से 0 के आंसर कितना आ गया, पक्की बात है? अच्छा 5 में से 2 गया, पॉइंट अपनी जगह पे आ जाएगा. 5 में से 4 के आंसर कितना आ गया 1. क्वेश्चन नंबर 2 एंड इस पार्ट नंबर आई ठीक है जी. सॉल्यूशन आई आ गया 1.999 क्लियर हो गया. अच्छा जी माइनस 1.088 लेकिन पहला काम होता है हमारा, हमने पॉइंट लगाना है 1.088 क्लियर हो गया. माइनस करेंगे जरा जल्दी से. अब 9 में से 8 गया 1, 9 में से 8 गया 1, 9 में से 0 गया 9, पॉइंट ऐसे 0 ऐसे. भाई भी आपका काम हो गया जी. क्वेश्चन नंबर 2 एंड इस पार्ट नंबर जे. सॉल्यूशन जे 2.018 क्लियर हो गया. ये कुछ ज्यादा करीब हो गया ठीक है. तो मैं आप पता क्या करता हूँ, नीचे वाले भी थोड़े ज्यादा करीब करके लिख दूंगा, ये मेरी गलती, मुझे माफ कर दो ठीक है. आगे चलें. अच्छा अब बात रहा गौर से सुनो 1.740 देखे बच्चे, पहले लगाएंगे पॉइंट, अब वन लगाएंगे और सेवन फोर और जीरो, लो जी माइनस करते हैं. 8 में से 0 गया 8, 1 में से 4 नहीं जा सकता ठीक है. अब इससे आगे जाएगा, इससे कहेगा चल यार मुझे कुछ दे, मैं देना किसी को, तो ये देगा 1 बारो करेगा पीछे 1 रह जाएगा, ये खुद 10 होगा. देखो जब कि तुम किसी की मदद करते हो तो तुम्हारी अपनी भी मदद होती है. अब बात समझ आ रही नहीं आई? अब देखो पहले ये 0 था, अब क्या हो गया 10. अब एक उसको देगा तो फिर भी देखो 0 से 9 तो हुआ या नहीं हुआ, एक उसको देगा तो ये कितना हो जाएगा 11.
11 में से 4 निकालो आंसर 7 आ जाएगा, 9 में से 7 निकालो आंसर कितना आ जाएगा 2, और ये पॉइंट अपनी जगह पे, 1 में से 1 के आंसर क्या आ गया 0। लो जी मौज करो, चले आगे। क्वेश्चन नंबर 2 एंड इट्स पार्ट नंबर के, ठीक हो गया सॉल्यूशन। 4.99 अब उसके बाद पॉइंट लगाया 3.4 तीन जीरो आ रहे हैं, तो तीन डिजिट आ रहे हैं ना, दो जीरो आ रहे हैं, ठीक हो गया। इधर ऊपर एक जीरो लगा दो, यहाँ हमने इसको माइनस करना है, ठीक हो गया। जीरो में से जीरो गया जीरो, नाइन में से जीरो गया नाइन, नाइन में से फोर गया फाइव, पॉइंट अपनी जगह पे, फोर में से थ्री गया वन। क्वेश्चन नंबर 2 एंड इट्स पार्ट नंबर एल, तो क्या 12.34 है? अब देखे बच्चे यहाँ पॉइंट लगाएंगे, यहाँ 11 आ रहा, 1 यहाँ पे, 1 यहाँ पे, और उसके बाद क्या 11.90, तो यहाँ पे 9 आ जाएगा, यहाँ पे 0 आ जाएगा, हम इसको माइनस कर। देखिए 4 है ऊपर और नीचे 0 है, तो 4 में से 0 निकालो 4 ही रहेगा, 3 में से 9 तो जा नहीं सकता, ठीक हो गया। इसका इसका मतलब ये है, इसका मतलब ये है कि हमारा जो समीउल्लाह ना, वो 3 रुपए लेके शॉप पे गया समोसा खाने के लिए, पता चला समोसा तो 9 रुपए का हो गया, समझ आया नहीं यार। अब समीउल्लाह कहाँ जाएगा? उबैदुल्लाह के पास, किधर जाएगा? अब बात समझ आ रही है, साथ ही उबैदुल्लाह खड़ा है, ठीक है। उसे कहा यार दे मेरी बात सुन, मुझे जरा थोड़े पैसे दे, ठीक है। इसने यहाँ से इसको क्या दे दिया, पीछे बन रह गया, और यहाँ से फिर ये जब इसको 6 रुपए नहीं देगा, ये जो आपको वैल्यू देगा वो 10 टाइम्स इससे ग्रेटर होगी। अगर ये 10th प्लेस है ना, तो ये जो आपको वैल्यू देगा वो क्या होगी, 1 होगी, 10 टाइम्स बड़ी होगी। जैसे यहाँ पे आएगी ये क्या बन जाएगा, 13 बन जाएगा। यहाँ बात 10-10 के यूनिट्स की होती है, 10-10 के बंडल्स की होती है, टेंथ का एक बंडल देगा आपको। अब बात समझ आई नहीं आई? ये आपको क्या देगा, एक ऐसा नोट देगा जो इसको क्या बना देगा, 13 बना देगा अपनी प्लेस के ऊपर, ये 13 टेंथ आ जाएंगे, ठीक है। अब इसमें से आप क्या निकालेंगे, 9 निकालेंगे, तो पीछे क्या रह जाएगा, वेरी गुड 4 आ जाएगा, सही है। शफी की आवाज भी आज आ रही, ये देखें यहाँ पे पॉइंट आ जाएगा। अब 1 में से 1 गया 0, 1 में से 1 गया भाई, एक ही 0 काफी है, अगर 2 लगाने हैं लगा लो, अदरवाइज एक 0 काफी है। ये आपका आंसर आ गया जी। तो इसी के साथ आज का ये लेक्चर हम क्लोज करते हैं, ठीक है, और मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जी।